आदमिल्ल बसमिल्ल राहन बादिन आप देख रहे हैं बी एन एन न्यूज़ एच डी टी वी और मैं हूँ आपका हौस मलिक हासिल कर नाजिन आज की जो वीडियो है ये मेरी अपने चैनल से रिलेटेड नहीं है ये इंसानियत के लिए वीडियो बना बनाने जा रहा हूँ जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त सैलाब ने जो तबाह कारियाँ मचा रखी हैं ये नज़ाम कुदरत है हमारे ऊपर आने वाली हर आफत जिस किस्म की भी हो ख्वाब व जल्ज़ले की सूरत में हो खब व सैलाब की सूरत में हो या कोई माशी बदहाली की सूरत में हो या फसलों की तबाही की सूरत में हो ये ना तो हम अपनी मर्ज़ी से ला सकते हैं और ना इस पे हमारा बस चलता है और इस वक्त की जो सूरत हाल है कि पाकिस्तान भर में सैलाब ने जो तबाही मचाई है वो भी अल्लाह पाक की तरफ से हम सब इंसानों पर एक इम्तहान है लेकिन इस मुश्किल वक्त के अंदर जो लोगों ने एक व्हाट्सएप ग्रुप में रात को देख रहा था एक क्या मुतद ग्रुप्स देखे हैं जिसके अंदर पोस्टें लगी होती हैं कि जी हमने कैंप लगाया हमने जनाब फला जगह पर फंड्स भेजने हैं फला जगह पर राशन भेजना है अकाउंट्स नंबर नीचे लिखे होते हैं और उसके अंदर बेशक आप भी समझदार हैं हम भी समझदार हैं हम पोस्टों पे कान नहीं धरते अपने लेकिन कुछ सादा लोह लोग ऐसे होते हैं जो जिनकी पहुंच किसी ऐसी शख्सियत तक नहीं होती है कि वो फलाही काम हक और सच पर कर रहे और वो अपनी रकम या राशन या जो भी चीज़ें उनका है हो सकता है कि पोस्ट करने वाले मुस्क लोग हों या मुस्तक लोगों की वाकई में मदद कर रहे हों लेकिन मेरा आज का पैगाम जो है वो आपके लिए यही है कि जिस भी जगह पे आप फंड रेजिंग कर रहे हैं फंडिंग दे रहे हैं और उसके बाद अमदादी सामान पहुंचा रहे हैं सबसे पहले हमारी जिम्मेदारी ये बनती है कि उनकी तस्दीक करें आया कि वो लोग ये काम कर भी रहे हैं सैलाब दर्दगान की मदद कर भी रहे हैं या नहीं और आज ही मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे जनाब आफ्ताब इकबाल जो सीनियर सहाफ़ी हैं एंकर पर्सन हैं न्यूज़ चैनल्स के तो उनका मैंने एक पैगाम सुना वो भी यही टॉपिक पे वीडियो बना रहे थे कि जी इस तरीके से तंजीमें बनी हुई हैं ये मामला हैं तो इसमें आफ्ताब इकबाल साहब को भी मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि इस मुश्किल की घड़ी में हमने किसी पर तनकीद नहीं करनी है ये इंसानियत की खिदमत का वक्त है अगर आप साहिब हैसियत हैं हम साहिब हैसियत हैं हमारी जितनी तोफीक बनती है हमारा ये हक बनता है कि हम अपनी गुंजाइश के मुताबिक अपने मुतासरा बहन भाइयों की मदद करें खॉ वो किसी के थ्रू करें किसी परमाद करके करें या किसी पर हम ट्रस्ट करें या हम खुद जाकर उनकी मदद करें चाहिए तो ये है कि जो साहब हैसियत हैं वो लोग खुद अपने इंतजाम करें और उन लोगों तक पहुँचें और उनकी अमदाद करें फिर कुछ लोग इस तरह के होते हैं कि उनके पास जाने का टाइम नहीं है मुलाकातों का टाइम नहीं है वो कहते हैं जी हम अपने किसी नुमाइंदे को भेज दें या कोई और सिस्टम लगाएँ या कोई सोर्स ऐसे देखें जिनके थ्रू उन मुतासर लोगों की मदद की जा सके तो इस पर यही है कि मैं अपने दोस्तों को अपने विवर्स को यही मशवरा दूंगा कि अगर आपके पास कोई ट्रस्टेड बंदा इस वक्त मौजूद है जो सैलाब जदगान की मदद के लिए अपनी खिदमत पेश करना चाहता है तो आप उसे सपोर्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें क्योंकि ये जो तबाही पाकिस्तान में इस वक्त आई है ये गुज्त सालों में जो आने वाले जलसला की यादतें थीं उनसे कहीं ज़्यादा तबाही इस सैलाब से आ चुकी है और जो सैलाबी सूरत हाल इस वक्त चल रही है उससे मजीद नुकसान तबाहियाँ और जानों के जाने का खतरा लाक है तो आप लोग अपनी मदद आपके तहत भी इंतजाम करें जिन लोगों पर आपको अतमाद है उन पर भी अतमाद करते हुए उन्हें मौका दें इंसानियत की खदमत करने का और दूसरी बात यह कि अगर आपके पास कोई जगह है जिस पर वो कयाम कर सकें जो लोग सैलाबदा मुतासर इलाकों में मौजूद हैं उन्हें आप दावत दें कि वो इस जगह पर आपके इलाकों में आकर आर्जी रहाइशें बनाएँ उन्हें कम अज़ कम रहने की सहूलत तो मिल सके और फिर उनके खाने पीने के इंतज़ाम करें क्योंकि हम अलहमदिल्ला सेब इलाकों में बैठे हैं हमारे हम बिल्कुल ठीक ठाक हैं हमारे कारोबार भी चल रहे हैं उनका सब कुछ बर्बाद हो चुका है सब कुछ तबाह हो गया है उन्हें हमारी मदद की ज़रूरत है तो आप तमाम दोस्तों से यही गुजारिश है कि मेरे इस पैगाम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और राह इंसानियत में इंसानियत की फलाव बहबूद के लिए अपना हिस्सा डालें अपने पैनल बनाएं, अपनी टीमें बनाएं, अपने ग्रुप बनाएं और उधर ब्राह रास जाकर उन लोगों की मदद करें उन लोगों को आपकी मदद की अशद अच्छा ज़रूरत है उम्मीद है मेरा यह आज का पैगाम आपको पसंद आया होगा और आप इस पैगाम को लाजमी तौर पर अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे और मेरी बताई गई बातों पर अमल भी करेंगे अल्लाह हाफिज़